आई मशीन। अच्छा काम करते रहिए। कार के साथ एक साथ बाधाओं को पार करें। बाधा पार करने के लिए एक टूल चुनें। बाधा पार करने के लिए सही टूल पर टैप करें। तैयार। चलिए एक गड्ढा खोदते हैं। ये गाड़ी को ठीक करने का समय है। चलिए चलते हैं। क्रॉसिंग गेट बंद है। हमें ट्रेन के गुजरने का इंतजार करना होगा। अगला गेम चुनें। हमें ये गाड़ी धोने की जरूरत है। खुदाई मशीन। हुर्रे! अपना खुद का वाहन पार्क बनाएं। शाबाश। हमें ये गाड़ी तैयार करने की जरूरत है। डंपर। हो गया। इस गाड़ी में ईंधन डालने का समय आ गया है। डंपर। आप बहुत अच्छा कर रहे हैं। चलिए रेत की एक चादर बनाते हैं। ये गाड़ी को ठीक करने का समय है। चलिए चलते हैं। पुल इसलिए उठाया जाता है ताकि उसके नीचे से जहाज गुजर सके। अगला गेम चुनें। चलिए जंग हटाएं। चलिए उतरा हुआ रंग पेंट करें। रुकिए नहीं। हमने कर दिखाया। अपना खुद का वाहन पार्क बनाएं। तैयार। हमें ये गाड़ी तैयार करने की जरूरत है। टेम्पर। हमने कर दिखाया। कार को बाधाओं को पार करना होगा। इसकी मदद करें। चलिए भाग को सही जगह पर खींचें।
रास्ता साफ करने के लिए सभी चीजों पर टैप करें। हुर्रे! चलिए रेत को मजबूती से ऊपर खड़ा करते हैं। ये गाड़ी को ठीक करने का समय है, चलिए चलते हैं। लाइट लाल है, चलिए एक चौराहे के सामने रुकते हैं। अगला